आपका स्वागत है TNG रिव्यूज में। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Lenovo के K8 Note की। ये फोन आपको 12,999 रुपए में Amazon पे अवेलेबल है। आइए पहले बॉक्स पे नजर डालते हैं। ये फोन आपको दो कलर में अवेलेबल है, एक गोल्ड और एक ब्लैक। और इस बॉक्स पे मेंशन्ड है कि आपको इसके अंदर 5.5 इंच की स्क्रीन मिल रही है फुल HD और डुअल रियर कैमरा मिल रहा है 13 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल, डेका कोर प्रोसेसर, डॉल्बी ऑडियो, 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेल्फी लाइट के साथ, 4000 mAh की बड़ी बैटरी मिल रही है 15 वॉट के रैपिड चार्जर के साथ और एक कन्वीनियंट कंट्रोल म्यूजिक की दी गई है इसके अंदर। इसके साथ इसमें गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन है और साथ में ये वाटर रेजिस्टेंट है। तो आइए जल्दी से इस बॉक्स को हम खोलते हैं। बॉक्स में सबसे पहले हमारे पास इसका डिवाइस आता है। इसको अभी हम साइड पर रखते हैं। इसके साथ हमें मिल रही है सिम इजेक्टर टूल, साथ में कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स एंड गाइड्स और ये है इसका चार्जर जो कि 15 वॉट का एक रैपिड चार्जर है। और ये है इसकी माइक्रो USB 2। इस फोन के साथ हमें एक बैक कवर भी मिला है जो कि एक स्टैंडर्ड बैक कवर है, लेकिन फोन के बॉक्स के अंदर ही बैक कवर एक काफी अच्छी ऑप्शन है ताकि आपको जल्दी से मार्केट जाके बैक कवर लेने की कोई प्रॉब्लम ना हो और ये स्क्रैच से तो आपके फोन को काफी बचा ही लेगा। तो ये है हमारा फोन। डिवाइस के सामने की तरफ आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है और इसके साथ आपको LED फ्लैश मिल रहा है, साथ में ईयरपीस और कुछ सेंसर्स। इसके नीचे आपके पास 5.5 इंच IP LCD फुल HD डिस्प्ले है और उसके अंदर गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन है। इसके नीचे आपके पास 3 कैपेसिटिव बटन्स हैं, जिसमें से एक आपका होम बटन, एक बैक बटन और एक मल्टीटास्किंग बटन है। फोन के नीचे की तरफ आपके डुअल स्पीकर्स हैं और USB पोर्ट है। फोन के ऊपर की तरफ आपका 3.5 mm हेडफोन जैक है। डिवाइस की लेफ्ट साइड में आपके पास एक स्पेशल की दी गई है, दैट इज द म्यूजिक की। उसके साथ आपकी सिम ट्रे है जिसमें आप डुअल सिम्स डाल सकते हैं और उसके साथ एक डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है मेमोरी कार्ड के लिए, जिसमें आप 256 GB तक का मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं। राइट साइड में हमारे वॉल्यूम रॉकर्स और पावर बटन है। डिवाइस के पीछे आपका एक नॉइस कैंसिलेशन माइक है। डुअल कैमरा दिया गया है जिसमें से एक कैमरा आपका 13 मेगापिक्सल का है और दूसरा 5 मेगापिक्सल का और इसके साथ डुअल LED फ्लैश और उसी के नीचे आपका फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और नीचे Lenovo का लोगो। तो आइए डिवाइस को बूटअप करते हैं। ये फोन कम्प्लीटली मेटल बॉडी का बना हुआ है जिसकी वजह से ये थोड़ा सा हेवी लग रहा है और इसके कॉर्नर्स एकदम राउंडेड है। ये डिवाइस आपके हाथ में पूरी तरह फिट आ सकता है और इसको आप इजीली यूज कर सकते हैं। इस डिवाइस के डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 5.5 इंच का डिस्प्ले दिया गया है IP LCD जो कि आपको फुल HD रेजोल्यूशन देगा। इसके कलर्स भी काफी ब्राइट आ रहे हैं। साथ में इसके अंदर गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन है जो आपके फोन को स्क्रैच प्रूफ रखेगी। इस फोन के अंदर आपका डेका कोर प्रोसेसर है जिसके साथ आपको 4 GB रैम दी गई है और 64 GB इंटरनल मेमोरी और साथ में Android 7। इस डिवाइस के अंदर आपकी यूजर अवेलेबिलिटी इंटरनल मेमोरी 50 GB है। इस फोन के अंदर आपको 4000 mAh की बड़ी बैटरी दी गई है जिसके साथ आपको एक टर्बो चार्जर मिला है जो कि आपके फास्टर चार्जिंग में हेल्प करेगा। साथ ही इस फोन में डुअल स्पीकर्स दिए गए हैं और उसके साथ एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है और आपको इस फोन के अंदर वाईफाई डायरेक्ट हॉटस्पॉट, ब्लूटूथ, GPS और रेडियो जैसे फीचर्स भी दिए गए हैं और ये फोन आपको फाइन गोल्ड और ब्लैक कलर में अवेलेबल है। इस फोन के अंदर आपको नैनो कोटिंग दी गई है स्प्लैश प्रूफ टेक्नोलॉजी की, जिससे कि फोन आपका काफी हद तक वाटर प्रूफ हो जाता है। अगर अब इसके कैमरा की बात करें तो इस फोन के रियर कैमरा में आपको डुअल कैमरा सेटअप मिल रहा है जिसमें से एक आपका कैमरा 13 मेगापिक्सल का है और दूसरा कैमरा आपका 5 मेगापिक्सल का है। दोनों का अपर्चर साइज f1.7 है और इसके साथ आपको डुअल LED फ्लैश मिल रहा है और साथ ही फ्रंट में आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है जिसके साथ आपको LED फ्लैश मिल रही है। तो बोथ द कैमरास आपकी लो लाइट फोटोग्राफ्स बहुत अच्छा लेंगे। इसकी परफॉर्मेंस मुझे ओके लगी है।
और कुछ दिन यूज करने के बाद ही मैं इसका कंप्लीट रिव्यू दे पाऊंगी। तब तक आप सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर लाइक करें।